सो गाइस, अगर आपके व्हाट्सएप नोटिफिकेशन में भी साउंड नहीं आ रहा है तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको चले जाना है सेटिंग पर। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स वाला, आपको उस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपके मोबाइल में जितने भी ऐप हैं वो सारे यहाँ पर आ जाएंगे। आपको स्क्रॉल करके एकदम नीचे पे चले जाना है क्योंकि वहीं पे आपको व्हाट्सएप मिलेगा। तो व्हाट्सएप जैसे मिलता है उस पर क्लिक कर लीजिए। फिर यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन वाला साउंड मिलेगा। यहाँ पर फिर दो ऑप्शन है, एक है साइलेंट वाला, एक है वाइब्रेशन एंड साउंड वाला। तो आपका ऑटोमेटिकली अभी साइलेंट पे क्लिक होगा, इसको अलाउड साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर लीजिए। और अगर आप व्हाट्सएप नोटिफिकेशन को बंद ही करना चाहते हो तो आप इस वाले ऑप्शन को डिसेबल कर दीजिए, आपके नोटिफिकेशन बंद हो जाएंगे। सो गाइज, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना क्योंकि ऐसी हेल्पफुल वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ।